ये सुप्रीम सोलर कंपनी का सोलर वाटर हीटर है जो ईटीसी मॉडल है। इसको हम जो है ट्यूब्स को निकाल रहे हैं क्योंकि टैंक में कुछ प्रॉब्लम्स है। ये इसके अंदर कैल्शियम डिपॉजिट्स रहता है जो आपको दिख रहा होगा। ये सारा कैल्शियम डिपॉजिट है इनके अंदर। और इसको निकालने का तरीका क्या है, सबसे पहले इस रबड़ को जो दिख रही है ऊपर, ये रबड़, इस रबड़ को कुछ इस तरीके से पीछे किया जाएगा और इसको किस तरीके से निकाला जाएगा देखिएगा। ये नीचे से पीछे को पूरा निकाला जाएगा, तो पूरा निकल जाएगा। ये देखिएगा, निकलने के बाद में इसमें जो भी कैल्शियम्स वगैरह होगा इसके अंदर पहले से डिपॉजिट वो निकल जाएगा। और इसमें सबसे ध्यान जो देना है वो देना है आपको इसका। अगर गलती से भी टूट गया तो सारी गैस इसके अंदर जितनी भी होगी ये ट्यूब फट जाएगी आपकी। थैंक यू दोस्तों।